नहीं ले पाता है तो उसको क्या करते हैं अपन जो सांस ले रहे हैं वो कौन सा वेंटिलेशन हो गया, वो नेचुरल वेंटिलेशन होता है, ठीक है। लेकिन जब खुद से पेशेंट सांस नहीं ले पाता है ऐसी कंडीशन में उसको किस प्रकार का वेंटिलेशन देने की जरूरत होती है, मैकेनिकल वेंटिलेशन या आर्टिफिशियल वेंटिलेशन, ठीक है। तो इसको बोला जाता है मैकेनिकल वेंटिलेशन, ठीक है। वेंटिलेटर के थ्रू हमेशा मैकेनिकल वेंटिलेशन दिया जाता है। इसकी ज़रूरत कब पड़ती है? जब रेस्पिरेटरी फेलियर देखने को मिले, ठीक है, या फिर पेशेंट खुद से रेस्पिरेशन नहीं ले पा, डिफिकल्टी उसको हो रही है, या फिर अनकॉन्शियस क्लाइंट है या कोमा वाला क्लाइंट है, ऐसी कंडीशन में अपन वेंटिलेटर पे उसको रखते हैं, ठीक है। जब पेशेंट को वेंटिलेटर पर रखते हैं तो उस टाइम पे सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ होती है वो होती है वेंटिलेटर कंसेंट, ठीक है। वेंटिलेटर पे रखने से पहले उसमें एक प्रोसीजर किया जाता है, उसका नाम है ईटी इंटूबेशन, ठीक है। एंडोट्रेकियल इंटूबेशन किया जाता है। एंडोट्रेकियल इंटूबेशन के लिए सबसे पहले पेशेंट को क्या किया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है कि इस पेशेंट को एनेस्थीसिया दिया जा सकता है नहीं दिया जा सकता, क्योंकि उसको एनेस्थीसिया, एनेस्थेटिक मेडिसिन और सेडेशन भी दिया जाता है। क्यों? ताकि जब आप उसको ट्यूब इंसर्ट करोगे, एंडोट्रेकियल ट्यूब इंसर्ट करोगे, उस टाइम पे क्या हो सके, वो पेशेंट फाइट नहीं करे। जैसे कि अपन एक उंगली डालते हैं अपने मुंह के अंदर तो अपना गैग रिफ्लेक्स आते हैं, ठीक है। तो उन गैग रिफ्लेक्स को भी मतलब रिलैक्स किया जाता है, तो उसके लिए मसल रिलैक्सेंट भी अपन देते हैं, सेडेशन भी देते हैं जैसे कि मिडाजोलम वगैरह, एट्राक्यूरियम देते हैं मसल रिलैक्सेंट की फॉर्म में, ठीक है। और अगर बात करें एनेस्थेटिक एजेंट के बारे में तो केटामिन अपन दे सकते हैं, प्रोपोफॉल अपन दे सकते हैं, ये सारी मेडिसिन भी अपन ड्यूरिंग इंटूबेशन दे सकते हैं। तो ये इंटूबेशन मेडिकेशन हो गई, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट होती है पोजीशन। जब भी पेशेंट को इंटूबेट करते हैं उस टाइम पे उसको कैसी पोजीशन में रखना चाहिए, रोज पोजीशन उसको दी जाती है। ये पोजीशन मैंने आप लोगों को लिखवाई हुई है। रोज पोजीशन कैसे देते हैं, बेड को फ्लैट कर देते हैं, बेड को फ्लैट करके गर्दन को इस तरीके से एक्सटेंड कर किया जाता है, ठीक है। पीछे की तरफ इस तरीके से एक्सटेंड किया जाता है। अगर फिर भी गर्दन मान लो अनकॉन्शियस पेशेंट है, वो गर्दन एक्सटेंड नहीं कर पा रहा है, तो आप यहाँ उसके इस जगह पे कोई बेडशीट या रोल करके रख सकते हो ताकि उसकी गर्दन इस तरीके से एक्सटेंड हो सके। इंटूबेशन कैसे किया जाता है? सबसे पहले अपन इंटूबेशन के सारे आर्टिकल्स को अरेंज कर लेंगे। अरेंज करने के बाद में या फिर एक क्रैश कार्ड होता है, तो क्रैश कार्ड में सारी चीज़ें होती है, ठीक है। आपको इंटूबेशन किट या क्रैश कार्ड पास में रखना है पेशेंट के। इंटूबेशन करने से पहले और भी चीज़ें ध्यान में रखी जाती है, जैसे कि कंसेंट, रिटर्न कंसेंट, हाई रिस्क कंसेंट पेशेंट के अटेंडर से और या पेशेंट से लेना है, ठीक है। उसके बाद में इंटूबेशन किया जाता है। इंटूबेशन करने का काम होता है एक एनेस्थेटिक का, ठीक है। जो राइट्स होता है वो एक एनेस्थेटिक को होता है, अदरवाइज एक एमबीबीएस डॉक्टर भी इंटूबेशन कर सकता है। बात करते हैं इंटूबेशन करते टाइम पे और क्या क्या सावधानियां रखनी होती है। जब भी पेशेंट को इंटूबेट करते हैं उस टाइम पे उसको सबसे पहले तो सक्शनिंग करना है। क्यों? क्योंकि अपने को एयरवे को क्लीन करना है। तो सक्शन यहाँ वैक्यूम के थ्रू अपन उसका सक्शन करेंगे। उसको ओरोफेरिंजियल सक्शनिंग की जाती है। ओरोफेरिंजियल सक्शनिंग करने के बाद में अपन को विजुअलाइज होगा क्या, उसका एयरवे विजुअलाइज करने के लिए अपन लेरिंजोस्कोप का यूज करते हैं, जो कि लेरिंजोस्कोप के आप लोगों ने देखा होगा कि लाइटिंग लगी रहती है सामने आगे। जैसे उसको अपन इस तरीके से अंदर डालते हैं इस तरीके से, तो वो लाइटिंग जल जाती है। लाइटिंग जैसे जलती है तो अपन को पूरा का पूरा पाथवे जो है या एयरवे है वो क्लियर दिखता है, ठीक है। जैसे एयरवे क्लियर दिखता है, अपन ट्यूब अंदर की तरफ इंसर्ट करते हैं। एक काउड बना रहता है, ट्यूब लेके एंडोट्रेकियल ट्यूब पड़ी होगी इसमें, ये एक काउड बना हुआ रहता है, ठीक है। इस काउड के थ्रू इस तरीके से अपन ट्यूब को डालते हैं, ठीक है। इस तरीके से जैसे ट्यूब को इंसर्ट करेंगे तो इसके अंदर देखो यहाँ पे एक, इसको मर्फी आई बोलते हैं, ये दिख रहा है आप लोगों को, ये एक आई टाइप में दिख रहा है, एक छेद सा नजर आ रहा है आपको, इसको मर्फी आई बोला जाता है। इसका नाम क्या है? मर्फी आई, ठीक है। इस मर्फी आई के थ्रू सक्शनिंग की जाती है, ठीक है। यहाँ पे इसको जैसे अंदर इंसर्ट करते हो, आपने इंटूबेट कर दिया। इंटूबेट करने के बाद में ये एक आप लोगों को एक बैग सा दिख रहा होगा, इसके अंदर अब एयर इंसर्ट करते हैं। अब इसके अंदर एयर कितनी इंसर्ट करेंगे, इसके अंदर देखो आपने मान लो 5 ml एयर इंसर्ट की है, तो 5 ml एयर इंसर्ट करने के बाद में इसका प्रेशर नापते हैं अपन, ठीक है। तो जो इसका नॉर्मल प्रेशर होता है, इसको ईटी कफ बोला जाता है, एंडोट्रेकियल ट्यूब कफ बोलते हैं इसको। इसका जो नॉर्मल प्रेशर देखने को मिलता है वो 25 mmHg देखने को मिलता है। इतना प्रेशर इसका होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा प्रेशर रहेगा, क्योंकि यहाँ से जैसे एयर डालोगे, ये देखो ये पाइप जा रहा है, ये पाइप कहाँ जा रहा है, इसके अंदर जा रहा है, ये बलून फूलता है, ये दोनों, ये ट्रेकिया जो होती है, ट्रेकिया की वॉल्स को कंप्रेस करता है।
ट्रेकिया को डायलेट करता है और ट्रेकिया की वॉल्स से सट जाता है, तो ट्यूब आपकी बाहर नहीं आ पाएगी। अगर इसके अंदर प्रेशर ज़्यादा रहेगा, 25 mm ऑफ एच से प्रेशर ज़्यादा रहेगा, इसका मतलब आपकी ट्रेकिया की जो वॉल्स है वो क्या हो जाएगी, कंप्रेस होगी, वहाँ पे स्टीमिया वाली कंडीशन हो जाती है। ठीक है, वहाँ पे आपको स्टीमिया वाली कंडीशन देखने को मिलेगी, जिससे वहाँ के टिश्यूज जो है नेक्रोटाइज हो सकते हैं और एंडोट्रेकियल इंजरी हो सकती है। इसलिए अपन इसका प्रेशर जो है 25 mm ऑफ एच ही रखते हैं। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे इसके बारे में, अब बाद में बात करेंगे। जैसे अपने ट्यूब इंसर्ट कर दी, ट्यूब इंसर्ट करने के बाद में आपने क्या कर देना है, इसको इन्फ्लेट कर देना है। इन्फ्लेट का मतलब इसको फुला देना है एयर इंसर्ट करके, और इसका प्रेशर चेक कर लेना है। पेशेंट इंट्यूबेट हो गया है अपना। उसके बाद में बात करते हैं वेंटिलेटर के बारे में। ठीक है, पेशेंट को इंट्यूबेट करने से पहले ये सारे इस वेंटिलेटर को तैयार किया जाता है। ये एक मैकेनिकल मशीन है जो कि सांस देने का और सांस को लेने का भी काम करेगी। क्यों? क्योंकि वो ना सांस छोड़ सकता है ना सांस ले सकता है, पेशेंट की कंडीशन ऐसी होती है। अब इसमें कुछ सेटिंग्स करते हैं अपन, वो सेटिंग्स के बारे में बात कर लेते हैं।